क्या आपके भी ऐसे अलर्ट मैसेज आ रहे हैं और नहीं आ रहे हैं तो आने वाले हैं? तो दोस्तों इस मैसेज बहुत आजकल बहुत मैसेज अलर्ट जारी मतलब कुछ हो रहा है, तो ऐसे मैसेज आ रहा है, तो इससे आपको घबराने की बात है या नहीं है, सब इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो में बने रहो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर देना। तो दोस्तों इसमें अलर्ट यही जारी किया गया है कि भारत सरकार के दूरसंचार विभाग द्वारा मतलब इस ए अलर्ट से मतलब ये है कि अभी जांच पड़ताल चल रहा है कुछ मतलब मैसेज द्वारा अलर्ट करने के लिए, जैसे पब्लिक को अलर्ट करने का सरकार का वो है, इससे कोई घबराने वाली बात नहीं है। पब्लिक को सिर्फ ये मैसेज पहुंचाने, जैसे कि आपको कोई क्षेत्र में कुछ घटना होने वाला है, जैसे आतंकवादी कुछ कर दिया या मतलब भूकंप कुछ आने वाला है, उससे पहले आपको अलर्ट किया जाएगा। तो सेम इसी यही है दोस्तों, और कुछ नहीं है, और इससे घबराने की कोई बात नहीं है। तो दोस्तों बाय बाय, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।